Today we are talking about Ferdinand de Saussure. He was a Swiss linguist, and I have already talked about this person in my last video on structuralism. And do check that also and watch that once for the introduction of structuralism so that you can get all the concepts very easily. Right? And Ferdinand de Saussure, he was a teacher of Sanskrit, you know, influenced by Panini's Ashtadhyayi book. Very important thing about him. So straightly we will come to his work, very, very famous work and very important work, A Course in General Linguistics. It came in 1916 and it was compiled by Charles Bailey and Albert Sachet. This is a very important thing to learn. And then let's come to his terms. I will discuss each and every term with you very easily, in the easiest possible way as I can. Okay, so first of all, we have synchronic versus diachronic study. So what is synchronic? See, diachronic linguistics is the same thing. Pehle hum diachronic ki baat karte hain. Diachronic linguistics is the same thing as historical linguistics. Jaisa ki maine likha hai iske saath. Diachronic linguistics is the study of the changes in language over time. It means it is the study of history. Ki ek particular moment se lekar aaj tak kya kya changes aaye hain language mein. Kyunki ye linguist tha, structures mein believe karta tha, Ferdinand de Saussure ki har cheez ka ek structure hai. To ye kehta hai ki jo historical linguistic hai, diachronic study, ek history ki study hai ki purani history mein ja ke dekhenge ki kya development hui hai, kis tarike se har cheez jo hai usne grow kiya hai. Just like that, to go into the history. Now, synchronic linguistics is the study of the linguistic elements and usage of a language at a particular moment. It means, historical study kaun si hai? Diachronic study. Har ek cheez ki, step-wise step study. Lekin synchronic study is the study about a particular moment. Is the study of present. Jis kehte hai na ki present mein jiyo. तो ये प्रेजेंट में है, मतलब कि यूसेज ऑफ लैंग्वेज देखेगी ये, कि यूसेज ऑफ लैंग्वेज जो है एक पर्टिकुलर मोमेंट में कैसी हुई है, क्या हुई है. डायक्रॉनिक एनालिसिस कैन बी द जनरल इवोल्यूशन ऑफ ऑल लैंग्वेजेस और द इवोल्यूशन ऑफ अ पर्टिकुलर लैंग्वेज और डायलेक्ट. क्योंकि जब भी हम, वेन एवर वी टॉक अबाउट अ लैंग्वेज, वेन एवर वी वॉन्ट टू नो अबाउट अ लैंग्वेज, वी गो इन टू द हिस्ट्री. और इफ वी वॉन्ट टू नो अबाउट एनी थिंग, वी गो इन द हिस्ट्री ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग. So then we come to know about that. We come to know about language or dialect through its history. So diachronic study wo hai. Aur synchronic study jo hai ek particular moment mein, present mein jo hoti hai, kya use hai us particular language ka ek present moment mein, uske baare mein study hoti hai. Right? Jaise ki English language hai. Bahut logon ne socha, dhunda, to unhe English language ka pata laga. Lekin agar hum aaj ke time mein ye pata lagane ki koshish karein ki India mein इंग्लिश की क्या सिचुएशन है आज के मोमेंट में, तो वो सिंक्रोनिक स्टडी होगी, डायक्रॉनिक नहीं. ठीक है. सो नेक्स्ट वी हैव लेरिंजल थियरी. लेरिंजल थियरी बहुत ही डीप जाएंगे फर्डिनेंड द सोसर में तो ही आपको मिलेगी. सो इट्स वेरी सिंपल. आई डोंट वांट टू मेक इट मोर कॉम्प्लिकेटेड. इट इज प्रिडिक्शन ऑफ वर्ड्स, लैंग्वेज और साउंड्स. सिंपल सी बात है, देयर इज अ स्ट्रक्चर. जैसे कि हम स्ट्रक्चरलिज्म की बात कर ही रहे हैं, फर्डिनेंड द सोसर जो जिसको बिलोंग करता है. सो He says that there is a structure of everything. It means if I am saying how, the word how, so it is very much expected that after how I will use are or is. That how are you? Ek structure hai na ki how ke baad are ya is hi aayega. Aisa hi hamare grammar mein structure hai ki is word ke baad ye hi aayega, ye word hi aayega. So prediction of words hai wo, ki ab aane wale mein samay mein kya aayega, iske baad kya aayega is word ke baad. लैंग्वेज में भी ऐसे है, साउंड्स में भी ऐसा ही होता है. तो इतना डीप जाने की जरूरत नहीं है, हमें इतना याद रखने की जरूरत है. लेरिंजल थियरी इज अ थियरी बाय फर्डिनेंड द सोसर एंड इट इज अबाउट द प्रेडिक्शन ऑफ वर्ड्स, लैंग्वेज और साउंड्स. ओके, अब हम जाएंगे लैंग एंड पैरोल में. वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इज दिस एंड इट हैज कम मेनी टाइम्स इन यूजीसी नेट एज वेल, लैंग एंड पैरोल. सो लैंग यूनिवर्सल एंड पैरोल इंडिविजुअल. See, lang encompasses the abstract systematic rules and conventions of a signifying system. मतलब कि जो language है
वो लैंग है. अब लैंग्वेज क्या चीज है? लैंग्वेज इज अ यूनिवर्सल फिनोमिना, इट इज नॉट एन इंडिविजुअल फिनोमिना. अब लैंग्वेज में क्या है? देर आर कन्वेंशंस इन द लैंग्वेज, कन्वेंशंस ऑफ अ सिग्निफाइंग सिस्टम, क्योंकि लैंग्वेज इज समथिंग विच सिग्निफाइज समथिंग. सो इट इज अ सिस्टम, इट इज नॉट एन इंडिविजुअल थिंग बट अ सिस्टम, अ वेरी बिग ह्यूज जाइगेंटिक सिस्टम. तो ये जो लैंग है दिस इज यूनिवर्सल, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ एंड प्री एग्जिस्ट्स इंडिविजुअल यूजर्स. इसमें कोई इंडिविजुअल यूजर नहीं है, देयर इज नो नीड ऑफ एनी काइंड ऑफ इंडिविजुअल यूजर इन दिस सिस्टम. दिस इज अ सिस्टम, देयर आर मेनी यूजर्स, देयर कैन बी मेनी फेजेस ऑफ द सिस्टम. लैंग इन्वॉल्व्स द प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज विदाउट विच नो मीनिंगफुल अटरेंस or parole would be possible. So what does it say? Language involves the principles of language. Lang involves the principles of language. Ki lang itni badi cheez hai ki uske andar language ke principles bataye gaye kya kya hai. Lang itni broad term hai without which no meaningful utterance. Lang ke bina koi bhi parole exist nahi kar sakti. Without lang there is no individual. Without universal thing there is no individual thing. So, वही बात है कि एवरी इंडिविजुअल थिंग बिलोंग्स टू अ स्ट्रक्चर, जो स्ट्रक्चरलिज्म का आइडिया है. हर एक चीज स्ट्रक्चर को बिलोंग करती है, तो वो स्ट्रक्चर क्या है? लैंग. और वो इंडिविजुअल चीज क्या है? पेरोल. पेरोल रेफर्स टू द कंक्रीट इंस्टेंसेस ऑफ द यूज ऑफ लैंग्वेज. एक लैंग्वेज है इंग्लिश, पेरोल क्या है? कंक्रीट इंस्टेंसेस. जस्ट फॉर एग्जाम्पल, आई एम स्पीकिंग इन इंग्लिश बट आई एम एन इंडियन, सो आई एम स्पीकिंग इंग्लिश इन माई ओन वे. And for example, there is a Britisher. He is speaking the same language but in different way. So, that is the concrete instance of that person or that lang in the form of parole, in the form of individual utterance. Koi Australia wala ho, alag tarike se bologa. Abu Dhabi ka hoga wo. But do in main, darre bende, mamma mia. To har ye jo cheeze hai, ye parole hai. Ye individual utterances hai. This is the individual personal phenomenon of language as a series of speech acts made by a linguistic subject. जो कि speech एक linguistic subject means एक अलग से एक अलग इंसान के द्वारा किसी subject के द्वारा एक अलग से तरीके से एक speech act की जाती है, उसे parole कहते हैं. मतलब कि this is an individual phenomena. Next we have arbitrariness. So first of all, we should know the meaning of arbitrary. What is arbitrary? Arbitrary is अपनी मर्जी से, which has no logic, arbitrary. So this arbitrariness is illogical thing. Just for example, if I am saying that there is a mountain in front of me, so why did I call it a mountain? क्या mountain में कोई पेड़ पौधे लगे होते हैं? Mountain word की बात कर रहा हूं मैं. क्या mountain word में कोई पेड़ पौधे लगे हैं? नहीं लगे हैं ना. But हमने क्या है, हमने उसको नाम दिया mountain का. तो जो रियलिटी है वो लैंग्वेज से पहले एग्जिस्ट करती है. रियलिटी प्री एग्जिस्ट्स लैंग्वेज. सबसे पहले इस दुनिया में माउंटेन आया, ना कि लैंग्वेज. वो माउंटेन था, हमने कोई हमारे को ऐसी चीज दिखी जो कि एक मिट्टी का ढेर है बहुत बड़ा, हमने उसको माउंटेन कह दिया. हमें एक बहुत सारी ऊन वाला एक जानवर दिखा जिसके चार टांगे हैं, लंबे लंबे कान है, हमने उसको गोट बोल दिया, बकरा बोल दिया. हमने एक कोई किश्ती एक टाइप का कुछ चीज देखी, हमने पानी पे चल रही है, उसको हमने एक बोट का नाम दे दिया या फिर किश्ती कह दिया. तो ये क्या है? इसके पीछे कोई फैक्ट नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है. इसके पीछे क्या है? आर्बिट्ररीनेस. देर इज नो लॉजिक, देर इज नो फैक्ट, बट जस्ट दैट वी कॉल्ड दैट पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट और थिंग समथिंग एंड वी गेव दैट थिंग अ नेम, वो हो गया आर्बिट्ररी. हाँ, कई ऐसे नाम है जैसे ओनोमोटेपिक नेम्स होते हैं. हिस है, जैसे कि सांप है वो हिस करता है तो उसको हिस नाम दे दिया. बहुत सारे ऐसे नाम भी है जो कि उनकी आवाज से पड़े. तो हाँ, वी कैन से दैट दोज नेम्स आर नॉट आर्बिट्ररी. बट आर्बिट्ररीनेस जो है उसके बारे में सॉसर क्या कहता है? फॉर सॉसर, ससुर जी जो हमारे हैं, सॉसर, देर इज नो एसेंशियल और नेचुरल रीजन वाई अ पर्टिकुलर सिग्निफायर शुड बी अटैच्ड टू अ पर्टिकुलर सिग्निफाइड. कि सिग्निफायर मतलब कि जो सिग्निफाई कर रहा है,
भाई कोई रीजन नहीं है कि क्या सिग्निफायर हम अटैच करें एक सिग्निफाइड के लिए. सिग्निफाइड मीन्स मीनिंग, द फाइनल मीनिंग. तो एक फाइनल मीनिंग बनाने के लिए हम क्या उसमें ऐड करें, क्या सिग्निफायर उसमें ऐड करें, इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है. देयर इज नो रीजन बिहाइंड इट. ससुर जी कॉल्स दिस द आर्बिट्ररीनेस ऑफ द साइन. साइन की आर्बिट्ररीनेस है ये, ठीक है. अब मान लो मेरा नाम प्रिंस है, मेरा निकनेम प्रिंस है ना, असली नाम सौरभ है. तो मेरा नाम प्रिंस पड़ गया, क्यों? बिकॉज माई फैमिली लव्ड मी सो मच, सो दे थॉट आई लुक लाइक प्रिंस, सो दे जस्ट नेम्ड मी प्रिंस. बट एम आई डूइंग थिंग्स लाइक प्रिंस, और डू आई ओन अ कैसल और अ पैलेस और अ किंगडम? इज माई फादर अ किंग? नो, देर इज नथिंग लाइक दैट. दैट इज आर्बिट्ररीनेस, राइट. अब आ गया हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड माई फेवरेट कॉन्सेप्ट, साइन, सिग्निफायर एंड सिग्निफाइड. तो ये जो है चीज, मैं आपको कुछ नहीं बोलूंगा, मैंने एक वीडियो बनाई है इस पे, मैं आपको वो दिखाऊंगा. देखो ध्यान से सुनो, सिग्निफायर और सिग्निफाइड मैं आपको समझाता हूं. फॉर एग्जाम्पल यहां पे एक बोर्ड है, ये एक बोर्ड है, ये साइन बोर्ड है, ठीक है. ये रोड पे लगा है, इस पे क्या बना है? प्लस का साइन बना है, प्लस का साइन बना है, ठीक है. अब इसमें साइन क्या है? द साइन ऑन दिस बोर्ड इज दिस प्लस साइन, राइट. एंड व्हाट इज द थिंग व्हिच इज सिग्निफाइंग दिस साइन? इट मींस व्हाट इज द सिग्निफायर? सिग्निफायर इज दिस बोर्ड. This board is signifier. This board is signifier. And what is signified? Signified is the final meaning. That what does it intend? What does it mean? हमें ये क्या बता रहा है? ये sign और ये sign board हमें क्या दिखाना चाह रहा है? ये दिखाना चाह रहा है कि there is a what? हॉस्पिटल. देयर इज अ हॉस्पिटल अहेड. सो ये क्या हुआ? सिग्निफाइड. सिग्निफाइड, राइट. ये कॉन्सेप्ट है साइन, सिग्निफायर और सिग्निफाइड का, जो मेरी तरफ से जो है, क्योंकि मैं अपने तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं. साइन, सिग्निफायर, सिग्निफाइड. साइन है प्लस का, यहां पर कुछ और साइन भी होता है, यहां स्कूल जाने वाले लोगों का साइन होता, बच्चों का साइन होता, तो वो साइन होता. सिग्निफायर ये बोर्ड है, वो सिग्निफाइड जो है वो लास्ट फाइनल मीनिंग है कि ये कहना क्या चाह रहा है, इसका लास्ट मीनिंग क्या है. तो ये मीनिंग है ये कि आगे हॉस्पिटल है, प्लस का मतलब आगे हॉस्पिटल है, अगर बच्चे दौड़ रहे तो इसका मतलब आगे स्कूल है. तो ये थोड़ा सा कंसेप्ट है इसका. सो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा कि साइन, सिग्निफायर और सिग्निफाइड क्या चीज़ है. साइन एक पर्टिकुलर कोई स्ट्रक्चर है, कोई भी एक बस ड्राइंग है, काइंड ऑफ मतलब कुछ भी एक साइन है, कोई वर्ड है, कोई भी एक कोई चीज़ ड्रॉ की है. सिग्निफायर है जो हेल्प कर रहा है उसकी कि हाँ भाई चल, तेरा मतलब दुनिया को बताते कि तू क्या चाहता है, क्या तेरा मतलब है. और सिग्निफाइड है उसका फाइनल मीनिंग. ओके, नेक्स्ट वी हैव सिंटैग्मैटिक एंड पैराडिग्मैटिक रिलेशनशिप. लास्ट कॉन्सेप्ट है आज का. सी, सिंटैग्मैटिक इज द स्ट्रक्चर, ठीक है, एंड पैराडिग्मैटिक इज चॉइस ऑफ वर्ड्स. देखो हमेशा आपने देखा होगा देयर इज अ स्ट्रक्चर ऑफ अ सेंटेंस. इफ वी टॉक अबाउट सेंटेंस फॉर्मेशन, सो वी फॉलो अ काइंड ऑफ स्ट्रक्चर व्हाइल वी राइट सेंटेंसेस और स्पीक इट. बट देयर आर सम चॉइसेस ऑफ वर्ड और चॉइस ऑफ वर्ड्स आर देयर. हम इसे समझते हैं. लैंग्वेज वर्क्स थ्रू रिलेशंस ऑफ डिफरेंस, राइट. इफ देयर इज अ डिफरेंस ओनली देयर, देन देयर इज अ मीनिंग. डिफरेंस है इसीलिए उसका मीनिंग अलग है. व्हिच प्लेस साइंस इन अपोजिशन टू वन अनदर. साइन को जो है वो अपोजिट कर देता है, वो तभी उसका जो मीनिंग है वो अलग हो जाता है. ससुर जी, Ferdinand the Saussure asserted that there are only two types of relations, syntagmatic and paradigmatic. One concerns positioning and
द अदर कंसर्न्स सब्स्टिट्यूशन। अब जो सिंटैग्मेटिक है वो है स्ट्रक्चर। यहां ठीक है, इफ आई हैव रिटन अ सेंटेंस दैट देयर इज अ कैट, ये सेंटेंस लिख दिया मैंने, दिस इज सिंटैग्मेटिक, एक स्ट्रक्चर है इसका। बट व्हाट इफ आई रिप्लेस, व्हाट इफ आई प्लेस अनदर वर्ड एट द प्लेस ऑफ कैट, व्हाट इफ आई से देयर इज अ बैट, देयर इज अ मैट, देयर इज अ सेट, है ना, वो क्या है, दैट इज सब्स्टिट्यूशन, एंड दैट सब्स्टिट्यूशन इज पैराडिग्मेटिक। सिंटैग्मेटिक होता है जो स्ट्रक्चर में आ जाए, जो एक इंडिविजुअल चीज हो, और ये जो सिंटैग्मेटिक है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ पैराडिग्मेटिक। आगे समझते हैं, द सब्स्टिट्यूशन और द पैराडिग्मेटिक इज एसोसिएटिव एंड क्लस्टर्स साइन टुगेदर इन द माइंड, ये माइंड में क्लस्टर बना देता है साइन का, जो जो पैराडिग्मेटिक चीज है, प्रोड्यूसिंग सेट्स, ये तरह तरह के सेट बना देता है हमारे, जैसे सेट, मैट, कैट, बैट फॉर एग्जांपल, और थॉट, थिंक, थिंकिंग, थिंकर, तो दीज आर द सेट्स ऑफ सम वर्ड्स विच वी कैन पुट एट द प्लेस ऑफ द सिंटैग्मेटिक वर्ड और द सिंटैग्मेटिक स्ट्रक्चर। सेट्स ऑलवेज इन्वॉल्व सिमिलैरिटी, सेट, कैट, बैट, ये इसमें कुछ सिमिलैरिटी है आपको दिख रही है, सेट ऑलवेज इन्वॉल्व अ सिमिलैरिटी, बट डिफरेंस इज अ प्रीरिक्विजिट। डिफरेंस क्या है, डिफरेंस है दैट प्रीरिक्विजिट मींस प्रायर कंडीशन। प्रायर कंडीशन क्या है, दैट ओरिजिनल वर्ड दैट वी यूज्ड इन द सिंटैग्मेटिक सेक्शन, अगर वो वर्ड है, इफ दैट वर्ड इज एग्जिस्टिंग, ओनली देन वी कैन सब्स्टिट्यूट दैट वर्ड, ओनली देन वी कैन पुट समथिंग एल्स, only then we can use the paradigmatic section, otherwise none of the items would be distinguishable from one another। agar syntagmatic hai to hi paradigmatic wahan pe hum use kar sakte hain। this would result in there being a single item which could not constitute a set on its own। agar prerequisite ya fir prior condition wahan par nahi hoti hai, prior word wahan nahi hota hai, to ye alag se jo hum substitution hoga wo bhi ek alag se word ban jayega aur uske aage sets nahi ban payenge। so that's all about syntagmatic and paradigmatic relationship, and